अगर आपने रोबोट मूवी देखी है तो आपको पता होगा कि कैसे मोबाइल टावर चिड़ियों को नुकसान पहुंचाते हैं। लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है और क्या मोबाइल टावर इंसानों को भी नुकसान पहुंचाते हैं? तो देखो, इंसानों को मोबाइल टावर से कोई नुकसान नहीं है, लेकिन चिड़ियों को इससे नुकसान पहुंचता है। जब मोबाइल टावर से निकली वेव चिड़ियों के कांटेक्ट में आती है, तब उसकी वजह से चिड़िया अपना रास्ता भटक जाती है। लेकिन ये नहीं कह सकते हैं कि इसकी वजह से चिड़ियों की मौत हो जाती है। देखा जाए तो उनकी मौत ज्यादातर टावर से टकराने से होती है। और ऐसी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो फिर बाय, जय हिंद।